नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम डिस्कस करेंगे ओपन हर्थ प्रोसेस के बारे में। जो ओपन हर्थ प्रोसेस होती है उसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं और ये किस काम आती है और ये कैसे काम करती है। तो ओपन हर्थ प्रोसेस जिसको नाम दिया गया है, ओपन मतलब खुली, हर्थ मतलब भट्टी। तो ओपन एक तरह की भट्टी है, खुली एक तरह की भट्टी है, जिसके अंदर हम क्या लेते हैं, जो रॉ मटेरियल है, इसके अंदर हम पिग आयरन ले सकते हैं और इसके अंदर कास्ट आयरन ले सकते हैं, प्लस कुछ स्टील स्क्रैप भी ले सकते हैं। तो स्टील स्क्रैप का भी आप यूज कर सकते हैं। तो कास्ट आयरन या पिग आयरन जो भी आपको यूज करना है वो यूज करते हैं, प्लस उसके साथ थोड़ी बहुत अमाउंट में स्टील स्क्रैप भी आप यूज कर सकते हैं। तो इनको पिघलाकर आप इनके अंदर की जो कार्बन है और अशुद्धियां हैं यानी कि इम्प्यूरिटीज हैं उनको कम करते हैं और उनको अलग कर लेते हैं। तो उससे क्या होता है, इसके थ्रू हम क्या बनाते हैं, इसके अंदर जो हमारे पास ब्रिटल नेचर होता है उसको कम करके मेलिएबल नेचर यानी कि जो हमारी स्टील बनती है वो मेलिएबल नेचर की बनती है, उसको हम आसानी से पीट कर उसकी चादरें बना सकते हैं। तो उसको आसानी से यानी कि चादरों में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो मेलिएबल नेचर उसके अंदर डाल दिया जाता है। तो देखते हैं ये प्रोसेस कैसे काम करती है। तो इसके अंदर यहाँ पे देखिए ये है हर्थ, जहां पे जो हमारा पिग आयरन प्लस जो स्टील स्क्रैप है उसको रखा जाएगा। यहाँ पे होता है एक टैप होल, ये टैप होल है। इस टैप होल का यूज कब किया जाता है, जब आपको जो मोल्टन मेटल है जब ये पिघल जाएगा उसको निकालना हो, उसको सैंपल लेना हो या पूरी तरह से इस मेटल को बाहर निकालना हो, तो इस टैप होल का यूज किया जाता है। इसके अंदर देखिए यहाँ पे ये ब्रिक लाइनिंग दिखाई गई है, ये ब्रिक लाइनिंग है, ये और ये ब्रिक लाइनिंग दिखाई गई है। इसके अंदर क्या है, यहाँ पे देखिए दो पाइप दिखाए गए हैं जो इन दोनों से कनेक्ट हैं और ये दो पाइप इन दोनों से कनेक्ट है। यहाँ पे ये लगे हैं वाल्व्स, ये वाल्व्स लगे हैं जिनको हम ओपन और क्लोज कर सकते हैं। तो ये वाल्व्स हैं, ये ब्रिक लाइनिंग है और ये हमारी हर्थ है, यहाँ टैप होल है। अब देखिए इसके अंदर क्या होगा, यहाँ पे चिमनी पर जाने के लिए भी पैसेज होता है, यहाँ पे चिमनी तक जाने के लिए भी पैसेज होता है। यहाँ पे ये हम दिखा देते हैं इसी तरह से इसके अंदर, और यहाँ भी इसी तरह से इसके अंदर। तो यहाँ पे जो ये पैसेज दिखाया गया है, चिमनी, यहाँ से जो गैसेज निकलेगी या एयर निकलेगी वो चिमनी तक जाएगी, तो ये उसके लिए पैसेज दिया गया है। अब इसको समझते हैं कि इसकी वर्किंग कैसे होती है। देखिए इसके अंदर यूज की जाती है एक तो गैस और प्लस एयर, दोनों को जब मिलाते हैं तो क्या फायर उत्पन्न होती है यानी कि अग्नि जलती है। तो जो आग जलती है उसका यूज किया जाता है इस जो हमारे पास यहाँ पे कार्बन है, सिलिकॉन है, मैग्नीज है, उन अशुद्धियों को दूर करने के लिए यूज किया जाता है। इसके अंदर हम यूज करते हैं रेड हेमेटाइट, रेड हेमेटाइट का यूज किया जाता है और फेरोमैग्नीज का भी यूज किया जाता है इन अशुद्धियों को दूर करने के लिए, तो वो भी इसके अंदर मिलाया जाता है। तो इसके अंदर जो गैस है और एयर है वो कैसे मिक्स होती है और आग कैसे जलती है वो देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो नीचे ये पाइप दिखाया गया है ये है गैस का, तो यहाँ पे आप गैस यूज करेंगे, आप कोई भी गैस यूज कर सकते हैं। यहाँ पे ये है एयर, ये एयर का दिखाया गया है कि यहाँ से एयर सप्लाई होगी। तो ये वाल्व जो है हम क्या करते हैं, इसकी पीरियोडिक रोटेशन लेते हैं यानी कि इसको रिवर्स कर देते हैं थोड़े टाइम बाद। वो क्यों करते हैं वो अभी हम देखेंगे। देखिए मान लीजिए आप इस वाल्व को ओपन करते हैं, ये वाल्व आपने ओपन कर दिया तो गैस यहां से एंटर करेगी, तो गैस यहां से एंटर होके इन ब्रिक लाइनिंग से होके यहाँ पे अंदर आएगी। और एयर के लिए भी आप इस वाल्व को ओपन कर देते हैं तो जो एयर है वो यहाँ से एंटर करेगी और यहाँ से अंदर आएगी, दोनों मिक्स होंगी और यहाँ पे आग जलेगी, फायर जलेगी। जो ये फायर जलेगी तो आहिस्ता आहिस्ता जो इसका कॉन्टैक्ट है वो इसके साथ बनेगा, जो यहाँ पे हमारा पिघला हुआ मेटल है इसके साथ बनेगा और इसके अंदर की जो कार्बन है, अशुद्धियां हैं, उनको हम बाहर निकाल देंगे। और उसके लिए हम रेड हेमेटाइट और फेरोमैग्नीज है उसका यूज करते हैं ताकि हम अशुद्धियों को बाहर निकाल सकें। तो यहाँ पे रिएक्शन होती है तो अशुद्धियां बाहर निकलती हैं, स्लैग के रूप में अलग आती हैं, उनको अलग कर लिया जाता है और कार्बन की मात्रा भी इसके अंदर कम होती चली जाती है। जो भी रिक्वायरमेंट है हम इसका सैंपल लेते रहते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो इसका एग्जॉस्ट है, यहाँ पे जो जला जो एग्जॉस्ट है वो यहाँ पे एंटर कर जाता है, इन दो पाइप्स के अंदर एंटर कर जाता है। तो देखिए जो एयर के लिए है ये लाइनिंग लगाई गई है
और जो हमारी गैस के लिए है ये लाइनिंग लगाई गई है। अब जब हॉट एग्जॉस्ट, इसको हम हॉट एग्जॉस्ट बोल देते हैं, काफी गर्म होता है क्योंकि भट्टी के अंदर का टेम्परेचर लगभग 1600 से 1800 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है जब हम इस गैस को एयर के साथ बर्न करते हैं। तो जो हॉट एग्जॉस्ट है वो इन दोनों पाइप से आता है और इन लाइनिंग से होता हुआ चिमनी के थ्रू बाहर चला जाता है। जब हमारा ये ओपन है और ये क्लोज है, फिलहाल ये क्लोज है वाल्व, तो इधर सप्लाई कुछ नहीं जाएगी, सिर्फ इस तरफ जाएगी। यहाँ पे आग जलेगी, उसके बाद जो एग्जॉस्ट होगा काम करने के बाद यहाँ पे इनके थ्रू बाहर जाएगा। अब देखिए जब ये इनके थ्रू हॉट एग्जॉस्ट बाहर गया तो इसने जो ये लाइनिंग थी इनको गर्म कर दिया। तो ये जो गर्म हो गई है तो ये हमारी कहाँ पे यूज होती है, जब हम इसको रिवर्स करेंगे, यानी कि इन वालों को हम क्लोज कर देंगे, इनको क्लोज कर देंगे, तो जो एयर है और जो गैस है वो इन वाल्व से जाएगी, अब इस तरफ से फ्लो करेगी, इस तरफ से फ्लो करेगी। तो अब इस तरफ से जाएगी, तो ये पहले ही यहाँ से हीट है, तो जो हमारी एयर जाएगी और जो गैस जाएगी वो यहाँ से प्री हीट होके अंदर जाएगी, तो वो गर्म होके अंदर जाएगी और वो जल्दी से बर्न होगी और उसकी एफिशिएंसी हमारी ओपन हर्थ की बढ़ेगी। तो ये प्री हीट करने के काम आते हैं। तो इसी तरह से कुछ समय बाद इन वालों को क्लोज कर दिया जाएगा, फिर इनको ओपन कर दिया जाएगा और जो एयर है जो गैस है इन लाइनिंग से होके प्री हीट होके फिर अंदर जाएगी और मिक्स होगी। तो इस तरह से ये काम करते हैं। देखिए जब इस तरफ सप्लाई जाएगी तो ये क्लोज होंगे और ये ओपन होंगे, क्योंकि यहाँ से एग्जॉस्ट जाएगा इनके थ्रू बाहर जाएगा और यहाँ से हमें कुछ नहीं निकलने देना, तो यहाँ से सप्लाई जाएगी। और जब हम इसको रिवर्स करेंगे तो ये क्लोज हो जाएंगे और ये ओपन हो जाएंगे, एग्जॉस्ट यहाँ से आएगा इनसे होता हुआ, तो रिवर्स हो जाएगा सारा काम। तो इस तरह से जो हमारे पास स्टील बनती है, अच्छी क्वालिटी की स्टील बनती है और इस प्रोसेस के थ्रू जो एफिशिएंसी है वो भी अच्छी होती है। स्लो इसका हमारे पास रिजल्ट है, तो अच्छा इसके ऊपर कंट्रोल हम ले सकते हैं, गैस की सप्लाई और एयर सप्लाई को कंट्रोल करके अच्छा कंट्रोल कर सकते हैं और कार्बन की जितनी क्वांटिटी हमें चाहिए वो हम इसके अंदर मेंटेन कर सकते हैं और एक अच्छी क्वालिटी की स्टील बना सकते हैं। तो ये थी ओपन हर्थ प्रोसेस। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज्यादा अपडेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।